जो अपनी सेहत के लिए आधा घंटा नहीं निकालता उसको सेहतमंद रहने का हक हासिल नहीं और ये ड्रिंक्स ये अन नेचुरल तो ये जिसम के अंदर वो गंदगी पैदा कर देते हैं ये जो आप इसमें इतने केमिकल्स होते हैं जिनको निकालने के लिए गुर्दे आजिज़ आ जाते गुर्दों ने निकालना होता है वो आजिज़ आ है अब जिस शख्स के पास आधा घंटा नहीं है अपनी सेहत की हिफाजत के लिए उसे सेहतमंद रहने का हक नहीं है ना वो रह सकेगा तो तुम हमारे पास अमानत हो हमारी औलाद हो जैसे हम तुम्हारी रूहानी सेहत के तलबगार हैं अल्लाह तुम्हें इलम दे अल्लाह तुम्हें तकबा दे फ़िरासत दे हक़मत दे, दे बसीरत दे हम तुम्हारी सेहत के भी तलब हैं गलत तुम्हें अच्छी सेहत दें लेकिन मौलवी और सुस्ती लाजम मलज़ूम बस खा मौलवीन ख़वाही रखो बस कम कोई ना या मेम्बर ते भा के तकरीर करा दे वो बड़ा खुश हो जाऊँ तो तुम कैसे अहमक हो जो इतनी छोटी उम्र में सुस्ती का शिकार हो और एक्सरसाइज नहीं करते हो तो मैं कर, कल नहीं, नहीं मैं जब आता हूँ फैसला बात तो मैं नईम को बुलाता हूँ मैं इस उम्र में भी इतना अहतमाम करता हूँ जब खबर करीब है लेकिन फिर भी जितने सांस है अल्लाह करे आफ़ियत के साथ गुजर वो तो तुम्हारी इब्तदाई ज़िंदगी और तुम इसमें इतनी सुस्ती करो तो बच्चों ये आपके लिए बहुत मुजर चीज़ बहुत मुजर चीज़ अपने जिस्म की लचक को बरकरार रखने के लिए सेहत ज़रूरी है ताकि दौरान खून चलता रहे जब दौरान खून चलना सुस्त हो जाता है या बंद हो जाता है तो बुढ़ापा शुरू हो जाता है बुढ़ापे के लिए सत्तर साल नहीं चाहिए आजकल तो तीस साल के बूढ़े फिर रहे आधा किलोमीटर दौड़ नहीं लगा सकते तो सांस फूल के बैठे होते हैं तो तुमने दुनिया में काम करना है और काम के लिए सेहत भी चाहिए ईमान भी चाहिए वसायल भी चाहिए तो बर मेहरबानी मैं दोबारा आप से गुजारिश है कि अब नहीं को दोबारा बुलवाएं एक लड़का भी आएगा ना एक्सरसाइज करने तो मैं उसको रखूँगा आप कतरदान बनो या ना बनो अपनी सेहत की फिक्र करो या ना करो ये मैं इजाफी चीज़ नहीं है बाज़िया कहना कि इजाफी चीज़ है इस पर इतनी वो नहीं करनी चाहिए शिद्दत मैंने कहा शिद्दत तो कर ही नहीं रहा हूँ इन को समझा रहा हूँ <laughs> वर्जिश ज़रूर कर मौलवी बड़े सुस्त होते बिस्तर से उठने का नाम ही नहीं लेते वर्जिश किया कर वर्जिश बहुत ज़रूरी आते हैं वो नईम साहब आते हैं वो छोड़ गया ना कई लोग आते ही नहीं ये आते ही नहीं ये मेरी गुजारिश है बच्चों देखो हमने कितना अहतमाम किया कि एक इंतहाई माहिर आदमी को जो कराटे का भी माहिर है योगा का भी माहिर है आम एक्सरसाइज का भी माहिर है और आपने अपने ऊपर ही जुल्म किया अपने आप को ही धोखा दिया और आप सुस्ती की वजह से आपने जाना छोड़ दिया अगर सेहतमंद ज़िंदगी आप गुजारना चाहते हैं तो अल्लाह के वास्ते वर्ज, वर्जिश इतनी ज़रूरी है जिस्मानी लिहाज से जितना ईमानी लिहाज से नमाज ज़रूरी है इतना ही जिसमानी और तबी लिहाज से वर्जिश ज़रूरी है पहले लोगों की ज़िंदगी वर्जिश थी कि सहूलियात ज़िंदगी नहीं थी बादशाह भी घोड़े पे ही सफ़र कर रहा है वो उसके लिए मर्सिडीज नहीं आई घोड़े पर बैठो हुए गर्म सर्द हवाओं के थपेड़े से रहा है बारिश को बर्दाश्त कर रहा है और बाकियों के साथ खुद भी थक रहा है पीछे कमर का सहारा को नहीं अब निज़ाम बदल गया है सहूलतें हैं तो आप बच्चे हो हमारी मेरी औलाद हो मेरी सगी औलाद की तरह तुम तो मुझे प्यारे हो ये जो शाखों में बैठे हैं सब की बात कर रहा सिर्फ तुम्हारी नहीं कर रहा तो तुम्हारे क्या है इन उरीदलाह मस्तात व मा तोफ़ी ला बिल्ला तो कल तो वल उन्नील ये मेरी आखिरी दर्जे की ख्वाहिश तुम्हारी खैर खाही है तो उस खैर खाही की चीज़ों में सेहत बहुत बड़ी चीज़ है आज का जितना मैंने आपसे अभी बात की है आधा घंटा होने को है वो तो सारी आपकी जिस्मानी सेहत से मुतल बात की कल जो मैंने परसों बात की थी वो ईमानी सेहत के मुतालिक आज जो अभी तक मैं बात कर रहा हूँ वो जिस्मानी सेहत के मुतालिक कर रहा हूँ कि जिसम से तो काम लेना है अगर किसी को बीमार कर दोगे तो काम क्या करो इबादत इसी, इसी से तबलीग इसी से ज़िक्र इसी से इसी कोई बीमार कर दी, सुस्ती हराम है मेडिकल साइंस तो अपने जिस्म को अगर आप मशक्क़त में नहीं डालेंगे तो आपकी जवानी ज़्यादा देर नहीं चलेगी इसलिए अभी साल के इब्तई दिन हैं अगर आप अपनी सेहत चाहते हैं तो अब नईम साहब को तब बुलाएंगे जब आप ज्यादातारी के साथ काम करने की नीयत करो वरना अकेले वर्जिश कर लिया करो सुबह के टाइम सोया ना करो फजर के बाद आप भागते हो बिस्तरों की तरफ सोने के लिए उस वक्त ऑक्सीजन होती है ताज़ा हवा होती है उस आधा पौना घंटा अपना पसीना निकालो ज़िंदगी भर सेहतमंद रहो तो ये भी <coughs> ये दुरुस्त भी उतने ही जरूरी हैं जितने बुखारी शरीफ के बाकी दरुस्त मैं इस उम्र में भी करता और मेरे इतनी अस्फार की कसरत है तो मैं सिर्फ तरगीब के लिए दिखाना चाहता हूं कोई मैं पहलवान नहीं हूं देखो जितनी जिस्म में लचक होगी उतनी जवानी देर तक रहेगी जिसम सख्त हो गया बुढ़ापा गया जिसम में लचक है मैंने यहाँ हजामा लगवाया कि ये ज़रा अंगूठे में दर्द था यहाँ तो वो सारा भर गया कप वो हिजामे वाला हैरान हो गया कहने का मैं यहाँ लोगों के लगाता हूँ चंद कतरे नहीं निकलते ये सारा कप कैसे भर गया है मैंने कहा ये लचक की वजह से जब तक जब तक जिसम में लचक होती है तो रगें खुली रहती हैं खून ही तो हमारे जिस्म की गजा है उस लचक की वजह से खून गर्दिश करता रहता है और कुतें मौत तक बहाल रहती हैं और जब आप वर्जें छोड़ देते हैं लचक ख़त्म होती है तो फिर वहाँ रगें सुखड़ जाती हैं वहाँ से ख़ून नहीं जाता जब ख़ून नहीं जाता तो जैसे पानी मिलना देना बंद कर दें ये घास को तो मर जाएगी सूख जाएगी ये मेरे पूरे जिस्म के लिए गज़ा है खून तो मैं अगर इस उम्र में इतनी लचक रखता हूँ तो भैया ठीक रखी बात इस शायद ही अल्लाह अकबर सुनी जे <स्थाथ> <स्थाथ> ये मुश्किल तरीन काम है जो मैंने अभी आपको करके दिखाया ये कूले की हड्डी निकल जाती है बाहर इस साठ साल के बाद तो अगर मैं इस उम्र में और इतने सफर और इतनी मसरूफियत में इस चीज के लिए वक्त निकालता हूं तो बड़ा अफसोस है तुम जवानों पर कि तुम जो अपनी सेहत के लिए आधा घंटा नहीं निकालता उसको सेहतमंद रहने का हक हासिल नहीं तुम्हारी उम्र में कम से कम एक घंटा तुम्हारी एक्सरसाइज होनी चाहिए ये सारे शाखों वालों को सुना रहा हूँ तुम्हारे उस्तादों को भी सुना रहा हूँ तो आज का सबक भी बहुत ज़रूरी है बच्चों मेहरबानी करो अपनी सेहत का ख़्याल रखो अपने जाहिर को बनाओ ख़ूबसूरत बनाओ अल्लाह आपके बातन को भी खूबसूरत बना रखे किसी के लिए ऐसी मिसाल कायमत करो कि वो देख के भागो अपनी सेहत की हिफाजत करो एक्सरसाइज के लिए ना पहले अब जिस्म को गर्म करना ज़रूरी होता है जिस्म को गर्म करने से सारे आसाम में लचक पैदा हो जाती फिर उसके बाद आगे एक्सरसाइज करो तो कोई अंदरूनी जख्म नहीं लगता और यूँ ठंडे होकर करो तो फिर ख़तरा होता है कहीं ना कहीं कोई वो अंदर कोई जो आसाब हैं जो मसल्स हैं वो कहीं उनमें कोई ज़ख़्म ना आ जाए एक दफ़ा मेरे साथ हो चुका है मेरी कमर में फिर इतना शदीद दर्द रहा कई साल रहा कि बस वो 20-25 दिन छोड़ी रखी एक्सरसाइज 20-25 दिन के बाद एकदम फुल की तो मेरे यहाँ ऐसा दर्द उठा मैं समझा मेरा मोहरा हिल गया तो शुक्र अल्लाह का ये था कि वो नीचे नहीं जाता था तो इसलिए तसली तो ये तो ये थी कि मोहरें का नहीं होगा तो फिर आहिस्ता मुझे तीन चार साल लगे उसको कवर करने में तो मैं आपको बग़ैर अपने आप को वार्म की गर्म करने की वर्जें और हैं और ये भी दिखाओ सबको सारे सस्त मोल भी होते हैं डिडी अल्लाह मैं सिर्फ आपको लचक दिखाना चाहता हूँ ठीक है और अभी मेरा जिसम कोई गर्म नहीं है देखा है ये पूरा मेरा सीना आपकी तरफ मुड़ चुका है इस लचक का नाम सेहत है और जवानी है कि जोड़ में लचक हो और खून पास होता रहे इस तरह पूरा मैं कोई आधा पौना घंटा इस किस्म की वर्ज में करता हूँ कि मैं आपको दिखा रहा हूँ आप में शौक़ पैदा करने के लिए कि सेहत एक इतनी बड़ी दौलत है कि यह निकल गई हाथ से वापस नहीं आती एक दफ़ा कोई चीज़ ऊपर नीचे हो गई सारी दुनिया के तबीब आजिज़ आ जाते हैं उसको वापस नहीं ला सकते तो बर मेहरबानी बच्चों अपने अपनी सेहत का ख़्याल करो अपनी सेहत की हिफाज़त करो Allah! देखा अब तो मैं सिर्फ दो दिखाई आज मर का अगर आपके अज़ा में लचक है और दौरान ख़ून दुरुस्त है तो उम्र सिर्फ हिंदा तब्दील होता है बाकी कुछ नहीं बदलता। पैंतीस साल हों या पैंसठ साल हो पच्चीस साल हो या पचहत्तर साल हो अगर आपकी एक्सरसाइज है आपकी झजा अच्छी है महतात है, और आपके जिसम में ऐसी लचक है मैं कर रहा था तो ये नईम के टीचर आए वजाहत साहब कराची से वो कहने गए मौलाना आपको सौ नंबर सौ नंबर इतनी लचक मेरे जिसम में भी नहीं हालांकि उनके उस्ताद थे यानि आप के लिए सौ नंबर सौ नंबर कि मैंने इसको दिल से किया आजकल कल गज़ाएँ ख़राब मौसम फिजा ख़राब धुआं भरा हुआ है ऑक्सीजन गायब हो गई है और बाजार में इतनी खोट और मिलावट की चीज़ें मिल रही हैं कि किसी को यकीन मानो हमारे बचपन में किसी को पता ही नहीं होता था कि दिल का दौरा क्या होता है कैंसर क्या होता है किसी को पता ही नहीं होता था लेकिन अब माल की हवस ने अब इन दूसरे अमेरिका इंग्लैंड वगैरह में तो चीज़ें ख़ालिश मिलती बिल्कुल ख़ालि लेकिन वहाँ ये जो फास्ट फूड है ये अननेचुरल है और ये ड्रिंक्स ये अननेचुरल है तो ये जिसम के अंदर वो गंदगी पैदा कर देते हैं ये जो आप इसमें इतने केमिकल्स होते हैं जिनको निकालने के लिए गुर्दे आजिज़ आ जाते है। गुर्दों ने निकालना होता है वो आजिज़ आ जाते है। और मैं खाने पे देखता हूँ ज़ियाफ़तों में कि खाने के साथ लोग दो दो तीन तीन टिन पैक पी जाते यूँ समझे कि एक खाना और उसके साथ कोई बीस तीस चमच चीनी के अपने अंदर डाल देते तो मेरे नबी ने हमें ज़िंदगी गुजारने का दुनियावी तरीका भी सिखाया और दीनी तरीका भी सिखाया सिर्फ इबादत नहीं सिखाई है पूरी एक ज़िंदगी सिखाई है। ये खाओ इसको इसके साथ खाओ ये ना खाओ क्या खूबसूरत ज़िंदगी हमें समझाई तो मैं भी कोशिश करता हूँ कि मैंने इस चीज़ को लिया मौलाना सईद खान साहब रहा हम सफरों में होते थे रात का खाना खाया चलो भाई सैर को चलें हमें लेके चल पड़ते हमसे हम तेज़ चलते थे बैठते नहीं थे और 90 साल की उम्र में आके उन्होंने कहना शुरू किया कि अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ वरना कहते तो थे मैं जवान हूँ और ऐसे चलते थे गोली की तरह तो मैं चाहता हूँ आगे तुम्हें तो यह चीज़ मुंतकिल करूं तुम्हारी तरफ कि यह भी हमारे हमारे ईमान का हिस्सा है बच्चों इसमें सुस्ती मत कर नुकसान उठाओ जवानी में बूढ़े हो जाओ तो वर्जिश इतनी ही जरूरी है जितना खाना जरूरी है पीना जरूरी है नींद जरूरी है ये सारी करोगे तो इन बहुत फायदा होगा नीयत करते हो ना